हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम आपको अनार से कौन कौन सी समस्याओं का हम समाधान कर सकते हैं, इस बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो दांतों के लिए अनार के फूल छाया में सुखाकर बारीक करके मलने से खून बंद होता है और दांत हमारे मजबूत होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, खांसी की अगर आपको समस्या हो, मीठे अनार का छिलका 20 ग्राम, नमक लाहौरी 3 ग्राम बारीक करके पानी में 1-1 ग्राम की गोलियां बनाएं। दिन में 3 बार 2-2 गोली आपको चूसनी है। इस दौरान आपको खटाई का परहेज करना है। 6 ग्राम अनार का छिलका थोड़े दूध में उबालकर पीने से काली खांसी को आराम मिलता है। अगर आपको यूरिन की समस्या है तो अनार का छिलका बारीक करके 4 ग्राम ताज़े पानी के साथ दिन में 2 बार खाने से मसाने की गर्मी और पेशाब का बार बार जाना ठीक होता है। आपको 10 दिन तक इसे खाना है। इस दौरान आपको चावल का परहेज करना है। दोस्तों, अगर आपको स्वप्न दोष की समस्या है तो कंधारी अनार का छिलका बारीक करके 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ खाने से स्वप्न दोष ठीक होता है। आपको 10 दिन तक इसका सेवन करना है। इसी दौरान आपको खटाई का परहेज करना है और रात को सोते समय दूध का सेवन नहीं करना है। दोस्तों, ये नुस्खा ध्यान से सुनिएगा। कंधारी अनार का छिलका बारीक करके 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ खाने से स्वप्न दोष ठीक होता है। आपको 10 दिन तक इसका सेवन करना है और इस दौरान खटाई से परहेज करना है और रात को सोते समय दूध का सेवन नहीं करना है। इसके अलावा काली खांसी, अगर आपको काली खांसी की समस्या है तो 6 ग्राम अनार का छिलका थोड़े दूध में उबालकर पीने से काली खांसी को आराम पहुंचता है। दोस्तों, ये सब आजमाए हुए नुस्खे हैं और इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो नीचे कमेंट ज़रूर करें और इसे शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।